अरे ओ मालिक, मैं तेरी कार का थर्मोस्टेट हूँ। मेरा काम है इंजन का तापमान सही रखना, ना ज्यादा गर्म ना ज्यादा ठंडा। लेकिन तू तो सर्विस ही टाइम पर नहीं कराता। गंदा कूलेंट, लीकेज और लापरवाही ने मेरी हालत खराब कर दी। अब अगर मैं फंस गया ना तो इंजन ओवरहीट हो जाएगा, और अगर खुला रह गया तो इंजन सही तापमान तक पहुंचेगा ही नहीं। फिर मत बोलना गाड़ी पावर नहीं दे रही। समय पे कूलेंट बदल और सर्विस करवाया कर, वरना एक दिन पूरा इंजन बैठ जाएगा। अबे सुन, वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना दोस्तों।